भैया वो रड्डी यहाँ लाओ। जी ठीक है साहब। जल्दी करो, समय कम है। हाँ हो रहा है साहब। देखो, हमारे सपनों का घर बन रहा है। हर स्तंभ में मेहनत और लगन है। हम एक शानदार भविष्य बना रहे हैं। ये काम है, देखो कितनी मेहनत कर रहे हैं। बहुत बढ़िया काम हो रहा है भाईजान, एकदम परफेक्ट। ये देखना बिल्कुल सही हो रहा है, इसमें थोड़ा और डालो। हाँ ठीक है, ध्यान से करना, ज़्यादा पतला नहीं करना है। मैं फिनिश कर देता हूँ, अब ये परफेक्ट है। देखो, ये हमारी मेहनत का परिणाम है। हर ईंट एक सपने की नींव है।